أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تمام تعریف اللہ کے لیے ہے ہم اس کی تعریف کرتے ہیں اور اس سے مدد اور معافی طلب کرتے ہیں ہم پناہ مانگتے ہیں اللہ عز و جل کی خود کی برائیوں سے تمام برے کاموں سے جسے بھی اللہ کی ہدایت ملے اسے کوئی گمراہ نہیں کر سکتا اور جسے اللہ نے گمراہ کیا اسے کوئی ہدایت نہیں دے سکتا ہم گواہی دیتے ہیں کہ عبادت کا اقدار صرف اللہ ہے اور کوئی اس کا شریک نہیں اور گواہی دیتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے بندے اور رسول ہے اور اللہ اپنی سلامتی بھیجے اپنے آخری نبی پر ان کے اہل وعیال پر ان کے صحابہ پر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جو بھی حق میں آپ لوگوں کے سامنے پیش کروں اللہ تعالیٰ کی طرف سے اور اگر مجھ سے کوئی غلطی یا کوتاہی ہو جائے تو میری طرف سے اور شیطان کی طرف سے بے شک جواب دیتے ہیں یا پھر قبول کرتے ہیں وہ لوگ جو سنتے ہیں اور مردے اٹھائے گا ان کو اللہ تعالیٰ پھر اس کی طرف وہ لوٹائے جائیں گے یعنی بعض لوگ جو قرآن سنتے ہیں بٹ دے آر لائک مردے تو اب یہاں پر کہا جا رہا ہے جو قرآن سننے کے بعد اس کی ہدایت کو ایکسیپٹ نہیں کرتے ان کو مردوں کے ساتھ کمپیئر کیا جا رہا ہے اور وہ کہتے ہیں کیوں نہیں اتاری گئی اس پر کوئی نشانی اس کے رب کی طرف سے یعنی موجودہ کہہ دیجئے بے شک اللہ تعالیٰ قادر ہے یعنی بے شک ڈیفینیٹلی اللہ تعالیٰ معجزے دینے کے قادر ہے اس بات پر کہ اتارے کوئی نشانی لے کر اکثر ان میں سے علم نہیں رکھتے اور نہیں کوئی جاندار زمین میں اور نہ کوئی پرندہ سنتے جائیے اللہ تعالیٰ کی قدرت اور نہیں کوئی جاندار زمین میں اور نہ کوئی پرندہ جو اڑتا ہے اپنے دو پروں کے ساتھ مگر جماعتیں ہیں تمہاری طرح یعنی دے آلسو آر ان گروپس نہیں کمی کی ہم نے کتاب میں کسی چیز کی یعنی ایوری تھنگ از ریکارڈڈ ان اللہ سبحانہ تعالیٰز بک دیٹ از لوہے محفوظ پرندے کتنے اڑتے ہیں کتنے گروپس میں ہیں کہاں جا رہے ہیں کیا کر ایوری تھنگ اللہ سبحانہ تعالیٰ روز پھر طرف اپنے رب کی وہ جمع کیے جائیں گے ایوری تھنگ ہیز ٹو ریٹرن ٹو اللہ سبحانہ تعالیٰ آن دا ڈے آف آخرہ اور وہ لوگ جنہوں نے جھٹلایا ہماری آیات کو بہرے ہے کیونکہ وہ حق نہیں سن سکتے اور گونگے ہے کیونکہ وہ حق بول نہیں سکتے اندھیروں میں ہے یعنی شرک کے اور کفر کے اندھیروں میں ہے جس کو چاہتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو بھٹکا دیتا ہے اور جس کو چاہتا ہے کر دیتا ہے اس کو سیدھے راستے پر اللہ تعالیٰ ہم کو ہمارے متعلقین کو سیدھے راستے پر کہہ دیجئے کیا دیکھا تم نے اگر آئے تمہارے پاس عذاب اللہ کا یا آئے تمہارے پاس قیامت کیا سوائے اللہ کے تم پکارو گے اگر ہو تم سچے یعنی جب یہ بڑی مصیبت آئے گی کین اینی بڈی سیو یو ایکسیپٹ اللہ سبحانہ تعالیٰ نو بڑی بلکہ صرف اسی کو تم پکارتے ہو پھر وہ کھول دیتا ہے ٹال دیتا ہے جو تم پکارتے ہو جب بڑی مصیبت آتی ہے تو ہم یوزولی اللہ تعالیٰ کو ہی پکارتے ہیں تو پھر وہ ٹالتا ہے طرف اس کے اگر وہ چاہتا ہے اور تم بھول جاتے ہو جن کو تم شریک ٹھہراتے ہو یعنی یوزولی انسان کے اوپر جب بڑی مصیبت آتی ہے تو پھر انسان کیا کرتا ہے سب کو چھوڑ کے اللہ تعالیٰ کو پکارتا ہے تو اللہ تعالیٰ یہاں پہ کہہ رہے ہیں کہ جس کو تم نارمل ٹائم پہ اللہ کے ساتھ شریک ٹھہراتے ہو ان کو تم بڑی مصیبت کے ٹائم پہ بھول جاتے ہو تو وائی ناٹ ایوری ٹائم ریممبر اونلی اللہ سبحانہ تعالیٰ اور البتہ بھیجے ہم نے طرف بہت سی قوموں سے کہ آپ سے پہلے پھر پکڑ لیا ہم نے ان کو ساتھ تکلیفوں کے اور سختیوں کے شاید کہ وہ عاجزی کرے یعنی اللہ تعالیٰ کی طرف سے سختی اور تکلیف اس لیے آتی ہے کہ ہم ریٹرن بیک ٹو اللہ سبحانہ تعالیٰ پھر کیوں نہیں جب آیا ان کے پاس ہمارا عذاب انہوں نے عاجزی اختیار کی لیکن سخت ہو گئے ان کے دل اور خوبصورت بنا دیا ان کے لیے شیطان نے جو تھے وہ عمل کرتے پھر جب وہ بھول گئے جو وہ نصیحت کیے گئے ساتھ اس کے کھول دیا ہم نے ان پر دروازے ہر چیز کے انہیں اب اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ دو طریقے سے آزماتے ہیں ایک سختی اور تنگی سے دوسرا
खोल दिए दरवाजे हर चीज़ के ना नेमतों से। तो नेमतों को देकर भी अल्लाह ताला आजमाते हैं कि शुक्रगुजार होते या नहीं होते, सख्ती और तंगी देकर भी अल्लाह ताला इंसान को आजमाता है कि वो क्या करता है। यहाँ तक कि जब वो खुश हो गए साथ उसके जो वो दिए गए, यानी जो नेमतें दिए गए हमने पकड़ लिया उनको अचानक, तो जब वो मायूस होने वाले थे बस काट दी गई जड़ उस कौम की, वो लोग जिन्होंने जुल्म किया है ना, जो भी शिर्क किए वो कौमों को जड़ से अल्लाह ताला काट दिया। और सब तारीफ अल्लाह के लिए है जो रब है सारे जहानों का। कह दीजिए क्या देखा तुमने, अगर ले जाए अल्लाह ताला तुम्हारी समाअत को, यानी हमारी सुनने की जो सलाहियत है उसको कोई ले गए तो कोई लौटा सकता है? अल्लाह के सिवाय कोई नहीं लौटा सकता। और तुम्हारी बसारत को, यानी देखने की जो सलाहियत है, और मोहर लगा दे तुम्हारे दिलों पर, कौन है इलाह सिवाय अल्लाह के तुम्हारे पास, उसको देखो किस तरह हम फेर कर लाते हैं आयत को, फिर वो एराज बरतते हैं। कह दीजिए क्या गौर किया तुमने, अगर आए तुम्हारे पास अजाब अल्लाह ताला का अचानक या ऐलानिया, क्या हलाक की जाएगी सिवाय कौम के जालिम हैं? और नहीं हम भेजते रसूलों को मगर खुशखबरी देने वाला और डराने वाला, तो जो कोई ईमान लाया और उसने इस्लाह किया तो नहीं कोई खौफ उन पर और ना वो गमगीन होंगे। और वो लोग जिन्होंने झुटलाया हमारी आयात को, छू लेगा उनको अजाब बवजह उसके जो थे वो नाफरमानी करते। कह दीजिए नहीं मैं कहता तुमको मेरे पास खजाने हैं अल्लाह के, और नहीं मैं जानता हूँ गैब को। यहाँ पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का डिक्लेरेशन है। क्या डिक्लेरेशन है? कह दीजिए नहीं मैं कहता तुमको मेरे पास खजाने हैं अल्लाह ताला के, यानी मेरे पास अल्लाह के कोई खजाने मैं क्लेम नहीं करता हूँ, और नहीं मैं जानता हूँ गैब को। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ पे कह रहे हैं, डिक्लेयर कर रहे हैं कि मैं गैब को नहीं जानता, और नहीं मैं कहता तुमको बेशक मैं फरिश्ता हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये भी डिक्लेयर कर रहे हैं कि मैं फरिश्ता नहीं हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या कर रहे हैं? कह रहे हैं नहीं मैं पैरवी करता मगर जो वही की जाती मेरी तरफ, यानी आई ओनली फॉलो इंस्ट्रक्शंस विच इज थ्रू वही ऑफ अल्लाह सुभान तआला। कह दीजिए क्या बराबर हो सकता है अंधा और देखने वाला? यानी यहाँ पे अंधा यानी हिदायत की रोशनी में सही सही देखने वाला, और यहाँ पे देखने वाला यानी हिदायत को सही सही तरीके से देखने वाला, और अंधा यानी हिदायत को नहीं देखने वाला। तो जो हिदायत याफ्ता है और जो गुमराह है दोनों क्या बराबर हो सकते हैं? क्या भला नहीं तुम गौर फिक्र करते? तो अब यहाँ पे एक चीज ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी हम अल्लाह ताला के मुकाम पर नहीं बिठा सकते, क्योंकि अल्लाह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ पे डिक्लेयर कर रहे हैं कि मैं गैब भी नहीं जानता, मैं जो है खजाने भी नहीं है, और मैं बस फरिश्ता भी नहीं हूँ, मैं एक आम इंसान हूँ जो अल्लाह का मैसेज लेकर तुम्हारे पास आया हूँ। और खबरदार कीजिए साथ इसके उन लोगों को जो डरते हैं कि इकट्ठा किए जाएंगे अपने रब की तरफ, नहीं उनके लिए कोई उसके सिवाय कोई दोस्त और ना कोई सिफारिशी, शायद कि वो तख्वा इख्तियार करे। और ना तुम दूर करिए उन लोगों को जो पुकारते हैं अपने रब को सुबह और शाम, वो चाहते हैं उसकी ज़ात, यानी ये लोगों को अपने आप से दूर नहीं करने का हुक्म किया जा रहा है। कौन जो पुकारते हैं अपने रब को सुबह और शाम, वो चाहते हैं उसकी ज़ात, नहीं तुझ पर उनके हिसाब में से कोई चीज़ और नहीं तेरे हिसाब में से उनके जिम्मे कोई चीज़, फिर तुम उन्हें दूर करोगे तो तुम हो जाओगे जालिमों में से। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर ईमान लाने वाले सबसे पहले लोग जो है जो गरीब होते थे, ज्यादा इन्फ्लुएंशियल नहीं होते थे, वो लोग ईमान लेकर आते थे। तो उन लोगों को अपने आप से दूर मत करो अल्लाह ताला कह रहे हैं, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा चाहते थे कि बड़े बड़े लोग, सरदार, ये पहले ईमान लाए, क्योंकि उनसे इन्फ्लुएंस होकर बहुत सारे लोग ईमान लेकर आएंगे। तो अब अल्लाह ताला कह रहे हैं कि जो इन्फ्लुएंशियल नहीं है, जो गरीब है, जो मामूली लोग हैं, वो लोग भी ईमान लेकर आए, तो उनको अपने आप से दूर नहीं करो। और इसी तरह आजमाया हमने उनमें से बास को साथ बास के, ताकि वो कहे क्या ये लोग कि वो लोग है एहसान किया अल्लाह ताला ने। यानी अब ये बड़े लोगों की भी आजमाइश थी कि सिर्फ गरीब और छोटे लोग जो है ईमान लेकर आते थे, तो वो लोग मजाक उड़ाते थे कि क्या ये लोग है जो ईमान लेकर आए, तो जिसके ऊपर अल्लाह ताला ने एहसान किया है ईमान की जो दौलत दी है उन पर, हमारे दरमियान में से नहीं, हम इतने बड़े बड़े लोग हैं, लीडर्स हैं, हम में से ये लोग को चूज किया अल्लाह ताला करके, वो मजाक उड़ाते थे। और ये उनके लिए भी आजमाइश थी, क्या नहीं अल्लाह ताला खूब जानने वाला शुक्र करने वालों को। और जब आए तेरे पास वो लोग जो ईमान लाते हैं हमारी आयात पर, तो कह दीजिए सलाम हो तुम पर। ईमान की वजह से उनको इतना मुकाम दिया गया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा जा रहा है कि उनको सलाम करो, लिख दी तुम्हारे रब ने अपने नफ्स पर रहमत, बेशक वो जिसने अमल किया तुम में से बुरे जहालत के साथ फिर तौबा कर ली उसके बाद और इस्लाह कर ली, तो बेशक बख्शने वाला मेहरबान है। और इसी तरह हम खोल खोल कर बयान करते हैं आयात को, और ताकि जाहिर हो जाए रास्ता मुजरिमों का। कह दीजिए बेशक मैं रोका गया कि मैं इबादत करूं उनकी जिनको तुम पुकारते हो अल्लाह के सिवाय। कह दीजिए नहीं मैं पैरवी करता तुम्हारे ख्वाहिशात की, तहकीक मैं तो भटक गया तब, और नहीं मैं हिदायत पाने वालों में से हूँ। कह दीजिए बेशक मैं ऊपर एक रोशन दलील के हूँ अपने रब की तरफ से, और झुटलाया तुमने उसको, नहीं मेरे पास
जो तुम जल्दी मांगते हो उसको, यानी कयामत कब आएगी, अजाब कब आएगा। आई कैन नॉट से एंड आई कैन नॉट ब्रिंग कयामत एंड आई कैन नॉट ब्रिंग अजाब। ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे हैं, अल्लाह के हाथ में नहीं फैसला मगर अल्लाह के लिए है, वो बयान करता है हक को और वो बेहतर है फैसला करने वालों में से। कह दीजिए अगर बेशक मेरे पास जो तुम जल्दी मांगते हो साथ उसके अलबत्ता फैसला कर दिया जाता मामले का मेरे दरमियान और तुम्हारे दरमियान। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वो लोग कहते थे कि आप जो है ना कयामत से डराते हैं, अजाब से डराते हैं, लेकर आइए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे हैं कि आई डोंट नो, ये इसका फैसला मेरे पास नहीं है, अल्लाह के पास है, और जब अगर फैसला हो जाएगा तो तुम्हारे और मेरे दरमियान जो है जो भी ये बात हो रही है उसका फैसला अल्लाह ताला कर देंगे, और अल्लाह ताला ज्यादा जानता है जालिमों को, और उसके पास कुंजियां हैं गैब की। यानी पिछले थोड़े उसमें बताया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम डिक्लेयर किए कि मुझे गैब नहीं पता है, और यहां पर अल्लाह के पास तमाम गैब की कुंजियां हैं। अल्लाह इज द नोअर ऑफ ऑल गैब, नहीं जानता उनको मगर वही, और वो जानता है जो खुशकी में है और समंदर में, यानी वॉट एवर इज देयर ऑन द लैंड अल्लाह नोज, वॉट एवर इज देयर ऑन द इन द सी अल्लाह नोज, और नहीं गिरता कोई पत्ता। अब अल्लाह ताला के इल्म का वो देखिए कि और नहीं गिरता कोई पत्ता मगर वो जानता है उसको, और ना कोई दाना अंधेरों में जमीन में, और कोई तर चीज यानी वेट चीज, और ना कोई खुश्क चीज मगर एक रोशन किताब में, यानी एवरीथिंग इज रिटन इन लोहे महफूज। तो वो अल्लाह ताला जो ये तमाम चीज का इल्म रखता है, क्या हमारे दिल में उठने वाले दर्द को नहीं जानता, हमारी आह को नहीं जानता, हमारे ऊपर जुल्म किया नहीं जानता, हमारी तकलीफ को नहीं जानता? अल्लाह सुबहाना ताला नोज एवरीथिंग। वी जस्ट हैव टू टेक अ स्टेप टुवर्ड्स अल्लाह सुबहाना ताला और अपने गुनाहों की माफी मांगकर उसको चिपट जाना है, लपट जाना है, उसकी रहमत की दुआ करना है। और वो जात है, यानी वो अल्लाह ताला वो जात है जो फौत करता है तुमको रात को, और वो जानता है जो कमाई की तुमने दिन में। यानी हमको कैसे, हम खुद कंट्रोल नहीं कर सकते, देखिए रात को नींद आ जाती, तो हु मेक्स दैट हैपन? अल्लाह सुबहाना ताला। देन व्हेन वी आर डीप अस्लीप वी आर नॉट अवेयर ऑफ व्हाट इज गोइंग ऑन अराउंड अस, अल्लाह सुबहाना ताला नोज व्हाट वी हैड डन व्हेन वी वर अवेक। फिर वे उठाता है तुमको, फिर नींद से कौन उठाता है? अल्लाह ताला, उसमें ताकि पूरा किया जाए जो है तयशुदा मुकर्रर, यानी ताकि हम अपनी जो लिखी हुई जिंदगी वो पूरी करें, फिर उसकी तरफ लौटना है तुम्हारा। तो जैसे तुम रोज उठते हो, तो जिस तरह जो है अल्लाह ताला हमको रोज उठाते हैं नींद के बाद, उसी तरह अल्लाह ताला हमको मौत के बाद भी उठाएंगे, फिर उसी की तरफ लौटना है तुम्हारा, फिर वो बताएगा तुमको साथ उसके जो थे तुम अमल करते, और वो कुदरत रखता है ऊपर अपने बंदों के, और वो भेजता है तुम पर निगहबान यानी फरिश्ते, यहां तक के जब आ जाती है तुम में से किसी एक को मौत, फौत करते हैं उसको हमारे भेजे हुए यानी फरिश्ते, और जो नहीं कमी करते यानी अल्लाह ताला जिसकी मौत लिखे हैं, जिसको जिसकी रूह कब्ज करने के लिए कहे हैं उसी को करते हैं, फिर वो लौटाए जाएंगे अल्लाह की तरफ, जो मौला है उनका सच्चा खबरदार, उसी के लिए है फैसला, और वो सबसे तेज है हिसाब लेने वालों में से। कह दीजिए कौन बचाता है तुमको अंधेरों से, खुशकी के और समंदर के, तुम पुकारते हो उसको गिड़गिड़ा कर और छुपके छुपके। यानी अब अल्लाह ताला कह रहे हैं कि अंधेरों में खुशकी के अगर तुम भटक जाओ, गुम हो जाओ, या समंदर में जो है तूफान आ जाए, कश्ती में डूब रहे हो, कौन बचाता है? कोई नहीं, सिर्फ अल्लाह ताला। और वैसी बड़ी मुश्किल में इंसान क्या करता है, सबको छोड़ के सिर्फ अल्लाह को ही पुकारते हैं गिड़गिड़ाकर छिपके छिपके। अल्बत्ता अगर उसने नजात दी तुमको इससे, अल्बत्ता हम जरूर हो जाएंगे शुक्र करने वाले। यानी वैसी मुसीबत में इंसान कहता है कि अल्लाह ताला हमको इससे नजात दे दे, हम आपके शुक्र करने वाले हो जाएंगे। कह दीजिए अल्लाह नजात देता है तुमको इससे और हर मुसीबत से, फिर तुम शिर्क करते हो। यानी जब मुसीबत टल जाती है इंसान फिर शिर्क करता है। कह दीजिए वो कादिर है इस बात पर कि वो भेजे तुम पर अजाब तुम्हारे ऊपर से या तुम्हारे पांव के नीचे से। यानी अल्लाह ताला कुदरत रखते हैं कि हमारे ऊपर वो भेजे अजाब को हमारे ऊपर से या नीचे से, या तुमको लड़ा दे तुम्हें ग्रोहों में। यानी हमको ये भी अल्लाह का अजाब में से है कि हमको ग्रोहों में डिवाइड कर दे और चखा दे तुम में से बास को जोर बास का। तो जब ग्रोहों में डिवाइड होते हैं तो कोई पावरफुल होता है और कोई किसी के ऊपर जुल्म करता है, तो ये भी अल्लाह के अजाब में से। देखो किस तरह हम फेर फेर कर बयान करते हैं ताकि वो समझे और झुठला है इसको तेरी कौम ने, हालांकि वो हक है किसको? कुरान को। कह दीजिए नहीं हूं मैं तुम पर कारसाज, वास्ते हर कब्र के एक वक्त मुकर्रर है। यानी अल्लाह ताला जो जो खबरें दिए हैं कयामत का अजाब का, हर एक का वक्त मुकर्रर है, अन करीब तुम जान लोगे। और जब तुम देखोगे उन लोगों को वो मशगूल है हमारी आयात में, तो वो मुंह मोड़ लो उनसे, यानी जो अल्लाह की कुरान की आयात का मजाक उड़ाते हैं, तो मुंह मोड़ लो उनसे यहां तक कि वो मशगूल हो जाए किसी बात में इसके अलावा।
मैंने जो लोग दीन का और कुरान का मजाक उड़ाते हैं उनकी कन्वर्जेशन में इन्वॉल्व मत हो, बोल रहे हैं अल्लाह ताला। और अगर भुला दे तुझको शैतान तो ना तुम बैठो याद आने के बाद सात कौम के जालिम, और नहीं है उन लोगों के जिम्मे जो तकवा अख्तियार करते हैं उनके हिसाब में से कोई चीज़, लेकिन याद दिहानी है शायद कि वो तकवा अख्तियार करे। और छोड़ दो उन लोगों को जिन्होंने बना लिया अपने दीन को खेल और तमाशा और धोखे में डाला उनको जिंदगी ने दुनिया की, और नसीहत करो साथ उसके के हलाक किया जाए कोई नफ्स बवजह उसके जो कमाई की उसने, नहीं उसके लिए अल्लाह के सिवाय कोई दोस्त और ना कोई सिफारशी। और अगर वो बदला दे हर बदला ना लिया जाएगा उससे, यही वो लोग हैं हलाक कर दिए गए बवजह उसके जो उन्होंने कमाई की, उनके लिए पीना है खोलते हुए पानी में से और अजाब दर्दनाक बवजह उसके जो कुफ्र कर दे, तो कुफ्र की वजह से अजाब है। कह दीजिए क्या हम पुकारे अल्लाह के सिवाय जो नहीं नफ़ा दे सकता हमको, अल्लाह के सिवाय कोई चीज़ नफ़ा दे सकती है और न ही वो नुकसान दे सकता हमको, और हम फेर दिए जाएंगे अपनी दोनों एड़ियों के बाद जब हिदायत दी हमने दी हमें अल्लाह ने उस शख्स की तरह रास्ता बुला दिया उसको शैतान ने ज़मीन में, हैरान है उसके लिए कुछ साथी है वो पुकारता है उसको हिदायत की तरफ आ जाओ हमारे पास, कह दीजिए बेशक हिदायत अल्लाह की वही हिदायत है। अल्लाह के सिवाय जो कोई भी हमको दुनिया में पुकारता है अपनी तरफ वो हिदायत का रास्ता नहीं है, और हम हुक्म दिए गए ताकि हम सुपर्द कर दे रब्बुल आलमीन के लिए, ये हमें अल्लाह ताला का हुक्म है कि हम पूरे का पूरा अल्लाह ताला को सुपर्द कर दे। और ये कि कायम करो नमाज, और क्या हुक्म दिया हमको अपना रब कि कायम करो नमाज और तखवा करो उससे, और वो ज़ात है उसकी तरफ तुम इकट्ठा किए जाओगे, और वो अल्लाह ताला वो ज़ात है उसने पैदा किया आसमानों को और ज़मीन को हक के साथ, यानी दिस इज ट्रुथ, दिस इज नॉट इल्यूजन, दिस इज नॉट इमेजिनेशन। और जिस दिन वो कहेगा हो जाओ तो वो हो जाएगा, उसकी बात सच है और उसके लिए बादशाहत है। जिस दिन फूका जाएगा सूर में, किस दिन? कयामत के दिन। जानने वाला है गैब का और हाजिर का, और वो हिकमत वाला है और खबर रखने वाला है। तो इस अल्लाह ताला से भागकर कहाँ जा सकते हैं हम? और जब कहा इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने बाप आजार से, क्या तुम बनाते हो बुतों को इलाह, बेशक मैं देखता हूँ तुझको और तेरी कौम को खुली गुमराही में। इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपने वालिद से कह रहे हैं, और किस तरह हम दिखाते थे इब्राहिम अलैहिस्सलाम को बादशाहत आसमानों की और जमीन की, और ताकि वो हो जाए यकीन करने वालों में से। फिर जब छा गई उस पर, यानी इब्राहिम अलैहिस्सलाम पर रात, अब इब्राहिम अलैहिस्सलाम वाज इन सर्च ऑफ द ट्रू गॉड। तो ये हमारे लिए भी एक वो है कि हाउ कैन वी रीच टू अल्लाह सुबहान ताला एंड हाउ कैन वी आइडेंटिफाई द कुदरत ऑफ अल्लाह सुबहान ताला। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम क्या कहे, फिर जब तारी हुई उस पर रात, उसने देखा एक सितारा, कहा ये है मेरा रब। फिर जब वो छुप गया यानी डूब गया वो सितारा, कहा नहीं मैं पसंद करता छुपने वालों का, यानी दिस कैन नॉट बी माय इलाह। फिर जब उसने देखा चांद को चमकता हुआ, कहा ये मेरा रब है। फिर जब वो छुप गया, कहा अलबत्ता अगर ना हिदायत दी मुझको मेरे रब ने, अलबत्ता मैं जरूर हो जाऊंगा कौम में से भटकने वाली, यानी चांद भी मेरा रब नहीं हो सकता। फिर जब उसने देखा सूरज को चमकता हुआ, कहा ये मेरा रब है, ये है सबसे बड़ा। फिर जब वो छुप गया, कहा ए मेरी कौम बेशक मैं बेजार हूं उससे जो तुम शिर्क करते हो ना। फिर कहा सूरज भी नहीं हो सकता, सूरज की इबादत करने वाला भी मुशरिक है, बेशक मैं ने रुख कर लिया मैंने अपने चेहरे को उस जात की तरफ। अब इब्राहिम अलैहिस्सलाम आइडेंटिफाई अल्लाह सुबहान तआला कि जिसने सूरज चांद और सितारों को पैदा किया वो मेरा रब है। फिर इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा बेशक मैंने रुख कर लिया अपने चेहरे को उस हस्ती की तरफ जिसने पैदा किया आसमानों को और जमीन को एक सू होकर, और नहीं मैं मुशरिकीन में से। और झगड़ा किया उससे उसकी कौम ने, कहा क्या तुम झगड़ते हो मुझसे अल्लाह के बारे में, हालांकि तहकीक उसने हिदायत दी मुझको, और नहीं मैं डरता जो तुम शरीक ठहराते हो। जैसे मुशरिक क्या करने लगे, तुमको इनकी मार पड़ेगी बुतों की मार पड़ेगी तुम ऐसी बातें करो, तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा मैं किसी से भी नहीं डरता साथ उसके, मगर के चाहे मेरा रब कोई चीज, यानी मुझे किसी की भी मार नहीं पड़ सकती है, कोई मेरा नुकसान नहीं पहुंचा सकते हैं, एनी हार्म कैन कम टू मी ओनली इफ अल्लाह सुब्हान तआला विल्स। छाया हुआ है मेरा रब हर चीज पर इल्म के एतबार से, क्या भला नहीं तुम नसीहत पकड़ते, और किस तरह मैं डरूं जिनको तुम शरीक ठहराते हो, नहीं तुम डरते, बेशक तुम शरीक ठहराते हो तुम अल्लाह के साथ जो नहीं उसने उतारी साथ उसके तुम पर कोई दलील। यानी अब यहाँ पे इब्राहिम अलैहिस्सलाम कह रहे हैं मैं किससे डरूं शरीकों से, वो तो कुछ नहीं कर सकते मेरा, और तुम अल्लाह के साथ शरीक ठहरा के तुम जब नहीं डरते तो मैं तुम्हारे शरीक जिसके पास कोई पावर नहीं है उनसे मैं क्यों डरूं, और तुम जो अल्लाह के साथ ये बुतों को चांद सितारों को शरीक ठहराते हो वो रब है इसकी तो कोई दलील नहीं है, कोई प्रूफ नहीं है, तो कौन सा दोनों ग्रुप में से ज्यादा हकदार है अमन का अगर हो तुम जानते हैं। यानी इब्राहिम अलैहिस्सलाम कह रहे हैं कि तुम अल्लाह से डरो या मैं तुम्हारे बुतों से डरूं, कौन ज्यादा हकदार है,
वो लोग जो ईमान लाए और नहीं उन्होंने मिलाया अपने ईमान को साथ जुल्म के यानी साथ शिर्क के, यही लोग उनके लिए है अमन, अल्लाह की तरफ से पीस है और वो हिदायत पाने वाले हैं। और ये थी हमारी हुज्जत, अता किया हमने उसको इब्राहिम को उसकी कौम पर, हम बुलंद करते हैं दर्जे जिसको हम चाहते हैं, बेशक तेरा रब हिकमत वाला है, अल्म वाला है। और अता किया हमने उसको इसहाक और याकूब यानी औलादों में से हर एक को हिदायत दी हमने, और नूह को हिदायत दी हमने इससे पहले किसे, इब्राहिम अलैहिस्सलाम से पहले, और उसकी औलाद में से दाऊद और सुलेमान और अय्यूब और यूसुफ और मूसा और हारून, और इसी तरह हम जजा देते हैं एहसान करने वालों को, और ज़करिया और यहया और ईसा और इलिया सब के सब नेक लोगों में से थे अलैहिस्सलाम, और इस्माइल और यसा और यूनुस और लूत, और हर एक को फजीलत दी हमने तमाम जहां वालों पर। ये तमाम अंबिया अकराम को अल्लाह ताला ने क्या किया, फजीलत दी क्योंकि उनको नबी बनाया, और उनके आबाओ अजदाद में से और उनकी औलाद में से और उनके भाइयों में से, एंड देवर रिलेटेड टू ईच अदर, जैसे इब्राहिम अलैहिस्सलाम के भतीजे लूत अलैहिस्सलाम थे, सुलेमान और दाऊद जो है बेटे और बाप थे, और चुन लिया हमने उनको और हिदायत दी हमने उनको सीधे रास्ते की तरफ। ये हिदायत है किस, कौन सी हिदायत, जिसकी तरफ ये तमाम अंबिया बुलाए अल्लाह की, वो हिदायत देता है साथ उसके जिसको वो चाहता है अपने बंदों में से, और अगर वो सब शिर्क करते अलबत्ता जाया हो जाता थे उनसे जो थे वो अमल करते, यानी ये अगर अंबिया भी शिर्क करते तो उनके अमाल भी जाये हो जाते। यही वो लोग है, दी हमने उनको किताब और हिकमत और नबूवत, फिर अगर कुफ्र करते उसका ये लोग, तो तहकीक मुकर्रर किया हमने साथ उसके कौम को नहीं है साथ इसके इनकार करने वाले। यही वो लोग है जिनको हिदायत दी अल्लाह ताला ने, बस उनकी हिदायत की वजह से इसकी पैरवी करिए, कह दीजिए नहीं मैं सवाल करता तुमसे इस पर किसी अजर का, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईमान के बदले कोई फेवर कोई अजर नहीं मांग रहे, नहीं वो मगर नसीहत जहां वालों के लिए, और नहीं उन्होंने कदर की अल्लाह की जैसे कि हक है उसके कदर का, यानी अल्लाह को जो मुकाम देना है जैसे उसकी कदर करना है, लोगों ने अल्लाह की कदर नहीं की। अब देखिए अल्लाह ताला के बारे में यहाँ पे मैं कितने बार जहां जहां अल्लाह ताला की कुदरत, अल्लाह ताला की पहचान, अल्लाह ताला की से कनेक्ट होने वाली आयतें आ रही है, मैं वहां वहां रुक रुक के बात कर रही हूँ, वो सब देखते हुए अल्लाह ताला की कैसी कदर हमें करना चाहिए था, व्हाट अल्लाह सुबहान ताला प्लेस शुड ही होल्ड इन आवर लाइफ, आर वी डूइंग दैट, क्या हम उसका हक अदा कर रहे हैं। जब उन्होंने कहा नहीं नाजिल की अल्लाह ताला ने किसी इंसान पर कोई भी चीज, कह दीजिए किसने नाजिल की किताब, वो जो लाए उसको मूसा अलैहि सलाम, जो नूर और हिदायत तमाम लोगों के लिए, यानी वो लोग जब रिजेक्ट कर रहे थे कि कुरान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ जो नाजिल हुई वो अल्लाह की तरफ से नहीं हुई, तो पूछा जा रहा है कि मूसा अलैहि सलाम के ऊपर तौरात कौन लिखा है, तुम रखते हो उसको वरक वरक, तुम जाहिर करते हो उसको और तुम छुपाते हो बहुत कुछ, यानी तुम तौरात के साथ जो करते हो तुम बुक्स में पेपर्स में उसको रखते हो, फिर कुछ उसमें से तुम लोगों को बताते हो, कुछ जो है जो तुम्हारे मनमर्जी का नहीं रहता उसको छुपा देते हो, वो तौरात कहां से आई, अल्लाह की तरफ से आई ना, उसी तरह कुरान भी अल्लाह की तरफ से, और तुम सिखाए गए जो नहीं तुम जानते हैं वो इल्म तौरात का तुम जानते हो तुम और ना तुम्हारे बाप दादा, कह दीजिए कि अल्लाह ने फिर यानी अल्लाह ताला ने नाजिल की, छोड़ दो उनको अपनी बहस में वो खेलते फिरे, और ये एक किताब है नाजिल किया हमने उसको बरकत वाली, तस्दीक करने वाली उस चीज को जो इससे पहले कौन सी कुरान, और ताकि तुम डराओ बस्तियों में या मैंने मक्का वालों में और जो उसके आस पास है, यानी तमाम जहां वालों के लिए आई ये किताब, तो और वो लोग जो ईमान लाते हैं आखिरत पर वो ईमान लाते हैं साथ उसके, यानी जिसको आखिरत पर ईमान है वो कुरान के ऊपर ईमान लाते हैं और वो अपनी नमाजों पर हिफाजत करते, तो ईमान लाने वाले कुरान के ऊपर ईमान लाते हैं और उसके बाद ईमान का पहला तकाजा क्या है, नमाज अदा करो, और कौन ज्यादा बड़ा जालिम है उससे जो गढ़ ले अल्लाह ताला पर झूठ, यानी अल्लाह के बारे में झूठ कहे या कहे वही की गई मेरी तरफ, यानी कोई खुद वही का क्लेम करे हालांकि नहीं वही की गई उसकी तरफ कुछ भी, और जो कोई कहे अनकरीब मैं भी नाजिल करूंगा मानिंद उसके जो नाजिल किया अल्लाह ताला ने, नऊज़ बिल्लाह ये क्लेम करे कि कुरान की तरह मैं भी लाऊंगा, और काश तुम देख सकते जब जालिम लोग बेहोशियों में होंगे मौत की और फरिश्ते फैलाए हुए होंगे अपने हाथों को, उनके मौत का मंजर यहाँ पे पेश किया जा रहा है, निकालो अपनी जानों को आज तुम बदला दिए जाते हो, अज़ाब रुस्वाई का, इन्हें रुस्वाई के साथ उनकी रूहों को उनके जिस्मों से निकाला जाएगा, बवजह उसके जो थे तुम कहते अल्लाह पर ना हक और थे तुम उसकी आयात पर तुम तकब्बुर करते, और अलबत्ता तहकीक तुम सब आ गए हमारे पास तन्हा अकेले, इन्हें क़यामत के दिन जाना है तन्हा अकेले, मौत भी तन्हा अकेले पैदा किया था हमने तुमको पहली बार, और छोड़ आए तुम जो दिया हमने तुमको अपनी
पीठों के पीछे, यानी जो जो दुनिया में हमको मिला सब कुछ छोड़ के जाना है, और नहीं हम देखते तुम्हारे साथ तुम्हारे सिफारिशियों को। यानी मौत के बाद कयामत के दिन कोई सिफारिशी होगा, कोई नहीं, अकेले प्रेजेंट होना है। वो लोग तुम गुमान रखते थे बेशक वो तुम में शरीक है, अलबत्ता तहकीक कट गए तुम्हारे दरमियान और गुम हो गए तुमसे जो थे तुम गुमान रखते। बेशक अल्लाह ताला फाड़ने वाला है दाने को और गुटली को, वो निकालता है जिंदा को मुर्दा से और निकालने वाला है मुर्दों को जिंदा से। ये है तुम्हारा अल्लाह। तो कहां से तुम फेरे जाते हो, तो उस अल्लाह से मुंह मोड़कर हम कहां जाते हैं। फाड़ने वाला है सुबह को और उसने बनाया रात को बाई से सुकून, और सूरज को और चांद को हिसाब का जरिया, कैलेंडर है ना डे एंड नाइट का एंड मंथ्स का, सूरज और चांद से ये अंदाजा है जबरदस्त इल्म वाले का। और वो अल्लाह ताला वो जात है जिसने बनाया तुम्हारे लिए सितारे ताकि तुम राह पाओ साथ, इसके डायरेक्शंस पता चलते हमको सितारों से, खुशकी के अंधेरों में समंदर के तहकीक खोल के बयान की हमने आयात, एक कौम के लिए जो इल्म रखती है। और वो अल्लाह ताला वो जात है जिसने पैदा किया तुमको एक चांद से, आदम अलैहिस्सलाम, तो रहने की जगह यानी माँ के रहम में हमको माँ के पेट में जगह दी, और सुपुर्द किए जाने की जगह यानी कब्र, तहकीक खोल के बयान की हमने निशानियां एक कौम के लिए जो समझती है। और वो जात है जिसने उतारा आसमान से पानी, फिर निकाली हमने साथ इसके पैदावार हर चीज की, फिर निकाला हमने उससे सब्जा, हम निकालते हैं उससे दाना, फिर एक चढ़े हुए यानी क्लाइंबर्स वो भी अल्लाह ताला, और खजूरों के दरख्त में से उसके खोशों में से गुच्छे है लटके हुए, और बागात अंगूरों में से, और जैतूनों के और अनार के, कुछ मिलते जुलते हैं और कुछ नहीं भी मिलते जुलते। देखो तरफ उसके फलों की जब वो फल लाए, और उसके पकने की तरफ, बेशक उसमें अलबत्ता निशानियां हैं कौम की जो ईमान रखती हो। और उन्होंने बना लिया अल्लाह के लिए शरीक जिन्नों को, जिनको अल्लाह के मुकाम पे बिठाए, उनकी इबादत किए, हालांकि उसने पैदा किया यानी इंसान को भी पैदा किया अल्लाह ने, जिनों को भी पैदा किया अल्लाह ताला ने, तो उन्होंने गढ़ लिया उसके लिए बेटे और बेटियां, अल्लाह के लिए बेटे बना लिए जैसे ईसा अलैहिस्सलाम उज़ैर अलैहिस्सलाम को, और फरिश्तों को अल्लाह की बेटियां बना लिया बगैर इल्म के। पाक है अल्लाह ताला, पाक है, उसको औलाद की जरूरत नहीं है, और बुलंद है अल्लाह ताला को जो तुम बता रहे हो, जो अल्लाह ताला के बारे में गढ़ रहे हो, अल्लाह ताला उससे बहुत बुलंद है, उससे जो वो बयान करते हैं। नए सिरे से पैदा करने वाला है आसमानों को, यानी विदाउट एनी रॉ मटेरियल अल्लाह ताला आसमानों को और जमीन को पैदा करने वाला है। क्यों कर, हो सकता है उसके लिए कोई बेटा और नहीं है उसके लिए कोई बीवी, और उसने पैदा किया हर चीज को, और वो साथ हर चीज के जानने वाला है। ये है अल्लाह रब तुम्हारा, नहीं कोई इलाह मगर वही, पैदा करने वाले हर चीज का। तो क्या करो, बस इबादत करो उसकी, और वो ऊपर हर चीज के कारसाज है। ना पा सकती उसको निगाहें, यानी वी कैन नॉट सी हिम, और वो पा लेता है निगाहों को, बट ही कैन सी एवरीथिंग, और वो बारीक बीन है, बाखबर है, एवरी माइन्यूट सिंगल थिंग ही कैन सी एंड ही नोज। तहकीक आ गई है तुम्हारे पास, खुली दलीलें तुम्हारे रब की तरफ से, तो जो कोई देखेगा तो उसके नफ्स के लिए, इफ यू ओपन योर आईज एंड एक्सेप्ट द ट्रुथ इट इज फॉर यू, एंड जो कोई अंधा है तो उसके जिम्मे है, तो वन हु डजंट एक्सेप्ट द ट्रुथ तो वो उसकी जिम्मेदारी है। और नहीं मैं तुम पर निगेबान, मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज नॉट ऑन अस निगेबान। और इसी तरह हम फेर फेर कर लाते हैं आयात को, और ताकि वो कहे तुम पढ़कर आए हो, और ताकि हम बयान करें उसको उस कौम के लिए जो इल्म रखते हैं, पैरवी कीजिए जो वही की गई आपकी तरफ, हमने रब की तरफ से, नहीं कोई इलाह मगर वही, और एराज बरतिए मुशरिकीन से। और अगर चाहता अल्लाह सुबहाना ताला ना वो शिर्क करते, और नहीं बनाया हमने आपको उन पर निगहबान, और नहीं आप उन पर कारसाज, और ना तुम गाली दो उन हस्तियों को जिनको वो पुकारते हैं अल्लाह के सिवाय, यानी जो बुत है शरीक जिनको अल्लाह के साथ ठहराया जाता है, मुसलमानों से कहा जा रहा है उनको गाली मत दो। क्यों, तो वो गाली देंगे अल्लाह को ज्यादती करते हुए बगैर इल्म के। इसी तरह खूबसूरत बना दिया हमने हर उम्मत के लिए उनके अमल, फिर अपनी रब की तरफ लौटना है उनका, फिर वो बता देगा उनको साथ उसके जो थे वो अमल करते। और उन्होंने कस्में खाई अल्लाह की पक्की कस्में अपनी, अलबत्ता अगर आई उनके पास कोई निशानी, अलबत्ता वो जरूर ईमान लाएंगे उस पर,
कह दीजिए बेशक निशानियां अल्लाह के पास है, लेकिन वो कसमें खाएं कि अगर निशानियां आए मौजूदे आए तो वे ईमान लेकर आएंगे। तो अल्लाह ताला यहाँ पर कह रहे हैं मौजूदे दिखाना अल्लाह के हाथ में, और क्या चीज शऊर दे तुमको, बेशक वो जब आ जाएंगे नहीं वो ईमान लाएंगे, और हम फेर देंगे उनके दिलों को उनकी निगाहों को जैसा कि नहीं वो ईमान लाए साथ इसके पहली मर्तबा। बार बार अल्लाह ताला जो है जो बता रहे हैं कि जिसको वो हिदायत चाहे हिदायत देंगे, जिसको नहीं चाहेंगे हिदायत नहीं देंगे। एक्चुअली जब इंसान पहली बार जब हिदायत चूज करता है, अल्लाह ताला उसको हिदायत के रास्ते उसके लिए आसान कर देता है। जब इंसान पहली दफा रिजेक्ट कर देता है तो अल्लाह ताला उसको बतौर सजा हिदायत से दूर कर देते हैं। तो अल्लाह ताला यहाँ पे यही चीज बयान कर रहे हैं, देखिए, और हम फेर देंगे उनके दिलों को और उनकी निगाहों को जैसा कि नहीं वो ईमान लाए साथ इसके पहली मर्तबा, और हम छोड़ देते हैं उनको उनकी सरकशी में, वो भटकते फिरते हैं। ये अल्लाह की तरफ से सजा है, अल्लाह ताला हमको अपनी सजा इस तरह की जो है सजा से बचाए रखे, और अल्लाह ताला जो है हमको अपनी इबादत करने वाला बना ले, और शिर्क से हमको बहुत बहुत दूर रखे, इल्म को हासिल करके उस पर अमल करने वाला बनाए। आमीन। वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सुभानकल्लाहुम्मा वबिहम्दिक नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। अगर आपको हमारे लेक्चर्स पसंद आ रहे हैं तो YouTube पर लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। Ya Ashiqul Mustafa Abashir bi Laylil Muna Ya Ashiqul Mustafa Abashir bi Laylil Muna Qad raqaka safa safa asafa wa taba wafdul hana Qad raqaka safa safa asafa